The iron master assumed that the peddler felt embarrassed because of his miserable clothing. He tried to comfort the peddler. He further told him that his wife Elizabeth was dead. His sons were settled abroad and he lived with his daughter Edla. But the peddler constantly refused to go with him. The iron master went away, but he sent his daughter Edla to persuade the peddler. When Edla came to the iron works, she found the man alarmed and frightened. She tried to comfort him. She somehow sensed that his fear conveyed that he was either a thief on the run or an escaped prisoner. Still, she was very friendly and kind to the peddler. The peddler felt confidence in her and accepted the invitation. तो आयरन मास्टर उसको बहुत जिद करता है घर चलने की, लेकिन वो नहीं जाता. फिर उसको ये लगता है कि शायद इसके कपड़े बहुत खराब हो रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है इसलिए नहीं आ रहा है. और वो उसको बताता है कि मेरी बीवी एलिजाबेथ की डेथ हो गई है और मेरे लड़के बाहर विदेशों में सेटल हो गए हैं और यहाँ मैं अपनी बेटी एडला के साथ रहता हूँ. लेकिन जो पेडलर है वो उसके साथ जाने को निरंतर मना करता है. तो फिर आयरन मास्टर तो चला जाता है, लेकिन वो एडला को भेजता है. एडला आती है उसको घर ले जाने के लिए. वो उसको काफ़ी कंफर्टेबल करती है और उसको लेकिन एक चीज़ का थोड़ा सा आभास हो जाता है कि ये बहुत डरा हुआ लग रहा है. तो शायद या तो ये चोरी करके भाग रहा है या फिर ये जेल से भाग रहा है. लेकिन इन सब के बावजूद भी वो क्या होती है, स्टिल शी वॉज वेरी फ्रेंडली एंड काइंड टू द पेडलर. वो उसके साथ बहुत ही फ्रेंडली बिहेव करती है और दयालुता का बिहेव करती है. द पेडलर felt confidence in her and accepted the invitation. तो उसको थोड़ा सा confidence आता है और वो उसके निमंत्रण को स्वीकार कर लेता है और उसके साथ उसके घर चला जाता है. The next day was Christmas Eve. The iron master was happy that he would be spending his time with his an old friend. He told Edla that they needed to feed him well and provide him with a better business than selling the trip. Edla said that she was doubtful about the peddler as he didn't display the slightest sign of being educated. However, the iron master told her to have some patience. Just then, the door opened and the stranger entered the room. He was now well groomed. He was wearing clothes which belonged to the iron master. But the iron master realized that the tramp was not his friend. तो रात उसके यहाँ वो रहता है और सुबह वो नहा धो के वेल ग्रूम्ड होके आता है. तो एकाएक उसको देखते ही आयरन मास्टर समझ जाता है कि ये रात मुझसे गलती हुई, ये आदमी मेरा पुराना साथी नहीं है. The peddler made no attempt to delude them any longer. He explained that he never said to the iron master that he was Nils Olof. He had even pleaded and begged for not coming to the manor house. He added that no harm had been done and he could put on his rags and go away. The iron master said that the peddler had not been very honest and he would take him to the sheriff. It means police. Now the peddler got agitated. He said that the world was like a big red trap and someday the iron master would also be tempted to touch the bait and would be doomed. The iron master started laughing. तो जब ये पता चलता है कि ये तो कोई और है तो आयरन मास्टर गुस्सा होता है. लेकिन वो पेडलर कहता है कि देखिए, मैंने तो आपसे कभी नहीं कहा कि मैं नील सॉलोफ आपका पुराना साथी हूँ. बहुत से बहुत क्या होता है कि मैं अपने फिर से अपने पुराने चिथड़े पहन लेता हूँ और चले जाता हूँ. इस पर वो आयरन मास्टर कहता है कि नहीं, मैं तो पुलिस बुलाऊंगा. तो इस पर वो पेडलर थोड़ा गुस्सा होता है, नाराज होता है, चिड़चिड़ाता है और उससे कहता है कि ये दुनिया एक बहुत बड़ा पिंजरा है, एक बहुत बड़ी चूहेदानी है और एक दिन ऐसा भी आएगा कि आयरन मास्टर तुम भी किसी लालच में फंसोगे और फिर उससे बाहर नहीं निकल पाओगे. उसकी इस बात पर आयरन मास्टर हंसने लगता है. The iron master asked the peddler to leave, but Edla wanted him to stay back. She felt that they had promised the peddler Christmas cheer
and it would be wrong to send him away. The vagabond was surprised by this gesture because the word had never been very kind to him. Edna further added that the peddler must have been through a bad time, as he was always chased away. He could not even sleep unafraid. The ironmaster gone in, the peddler was allowed to stay on for Christmas. But the only thing he did was to eat and sleep soundly after that. It seemed as though he had never slept as quietly and safely. The ironmaster and Edla gifted him the suit that he was wearing as a Christmas gift. Edla told him that he was welcome to spend even the next Christmas with them. The peddler kept staring at her in boundless amazement. तो एडला जो है उस पेडलर का साथ देती है और कहती है कि चूंकि हमने तो इसको इनवाइट किया था तो ये क्रिसमस में हमारे साथ रहेगा. थोड़े से समझाने के बाद आयरन मास्टर जो है वो उसको रहने की अनुमति दे देता है और इस प्रकार जो पेडलर है वो उनके घर में रहता है. वो कुछ नहीं करता, खूब खाता है और सोता है. ऐसा लगता है कि बहुत लंबे समय से वो इतनी आराम की सुरक्षित नींद नहीं सोया है. आयरन मास्टर और एडला उसे कहते हैं कि जो तुमने ये सूट पहना हुआ है ये हमारी ओर से तुम्हारे लिए क्या है, क्रिसमस गिफ्ट है. एडला इसके साथ साथ ये भी कहती है कि तुम अगर अगले क्रिसमस में भी हमारे साथ आना चाहो तो तुम्हारा स्वागत है. पेडलर एकदम घूरता ही रह जाता है, भौचक्का रह जाता है इतने बहुत ज़्यादा आश्चर्य के साथ, क्योंकि उसके साथ इतना सम्मानजनक व्यवहार आज तक किसी ने नहीं किया है. The next morning, the iron master and his daughter went to the church for Christmas service, leaving the vagabond at home. They returned home and Edla was very sad. At the church, they had learned that a rat-trap peddler robbed an old crofter who once worked at Ramzo Ironworks. The iron master was furious. They thought that by the time they would reach home, the peddler would have escaped with all their silver and other valuables. When they got home, the iron master asked the servant if the peddler was still there. The servant informed him that the fellow had left, but he had not taken anything with him. Instead, he had left something for Edla. तो वो लोग अगले दिन सुबह चर्च जाते हैं तो जहाँ उनको पता चलता है कि एक पेडलर है जो कि क्रॉफ्टमैन को चोरी करके उसकी चोरी करके भागा है. और उनको उसी समय ये चीज़ रियलाइज़ होती है कि जो उनके घर में अजनबी है वही वो चोर है. एडला भी बहुत उदास है और जैसे ही वो घर पहुँचते हैं तो नौकर से पूछते हैं कि क्या वो चला गया अजनबी, वो क्या क्या चोरी करके गया है. तो नौकर उससे कहता है कि हाँ वो चला तो गया है लेकिन वो कुछ भी चोरी करके नहीं गया, और तो और वो एडला के लिए एक कुछ छोड़ कर गया है, कोई गिफ्ट छोड़ के गया है. एडला ओपन्ड द पैकेज एंड फाउंड अ रेड ट्रैप. इन द रेड ट्रैप देयर वर 3 रिंकल्ड 10 क्रोनर नोट्स एंड अ लेटर. द वेगामोंट हैड रिटन दैट सिंस एडला हैड ट्रीटेड हिम लाइक अ रियल कैप्टन ही ऑल्सो वॉन्टेड टू बी नाइस टू हर. He wanted the money to be returned to the crofter. He further wrote that he would not have been able to escape the rat trap if he had not been raised to the status of a captain. He even signed the letter as Captain Von Steele. Now he was a changed man. तो बच्चों वो पैकेज को खोलती है तो उसमें वो वाले जो बूढ़े आदमी के पैसे चुराए थे वो भी उसमें रखे हैं और साथ ही एक लेटर रखा है. उसने कहा है कि मैं एक बुरा आदमी बनते बनते बच गया, तुमने मुझे एक कैप्टन की तरह से सम्मान दिया तो मैं भी तुम्हारे साथ अच्छा व्यवहार करना चाहता हूँ, मेरी वजह से तुम्हें नीचा ना देखना पड़े. साथ ही मैं तुमसे ये उम्मीद करता हूँ कि तुम ये पैसा उस बूढ़े आदमी को लौटा दो. अगर आपने मेरे साथ इतना अच्छा व्यवहार नहीं किया होता तो मैं भी एक कैप्टन के स्टेटस तक नहीं उठ पाता. और यहाँ तक कि वो नीचे से अपना साइन करता है कैप्टन वॉन स्टेल. नाउ ही वॉज अ चेंज मैन. अब वो बिल्कुल अच्छा आदमी बन गया है और सही हो गया है.
द स्टोरी द रेड ट्रिप इज बेस्ड ऑन द थीम दैट द इसेंशियल गुडनेस इन अ ह्यूमन बीइंग कैन बी अवेकेंड थ्रू अंडरस्टैंडिंग एंड लव. थैंक यू. कीप लर्निंग. कीप प्रैक्टिसिंग.